अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि रैपिड टाइपिंग ट्यूटर क्या है और इसकी मदद से हम अपनी टाइपिंग स्किल्स को बेहतर कैसे बना सकते हैं। इस वीडियो के आखिर तक आप एक बेहतर टाइपिंग एटीट्यूड हासिल कर चुके होंगे। इसके अलावा आज की वीडियो में शेयर की गई तजावीज़ को फॉलो करके आप अपनी टाइपिंग की महारत यानी स्किल में ज़बरदस्त बेहतरी भी देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। छठी जमात के स्टूडेंट्स आज किसी वजह से ऑनलाइन क्लास ले रहे हैं। अभी वो सर हमाद की कंप्यूटर साइंस की क्लास में मौजूद हैं और ये क्लास माइक्रोसॉफ्ट टीम्स पर हो रही है। सर हमाद ने बच्चों को माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पर कोई डॉक्यूमेंट टाइप करने को कहा हुआ है। माइक्रोसॉफ्ट टीम्स एक कोलैबोरेटिव कम्युनिकेशन प्लेटफॉर्म है जो टीचर्स और स्टूडेंट्स ऑनलाइन क्लासेस, मीटिंग्स और टीम कोलैबोरेशन के लिए यूज़ करते हैं। ये चैट्स, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, फाइल शेयरिंग और प्रोडक्टिविटी टूल्स को एक एप्लीकेशन में इंटीग्रेट करता है। बच्चों को टाइप करने में बहुत देर लग रही है और बहुत मुश्किल पेश आ रही है। सर हमाद ये बात नोट करते हैं और आज क्लास में वो इसी बात को एड्रेस करेंगे। सब मेरी बात सुने, मेरी तरफ तवज्जो दें और टाइपिंग रोक दें। बच्चों, तुम लोगों की अंग्रेजी लिखने की स्किल्स कैसी हैं? सर, हम सब अंग्रेजी में काफ़ी माहिर हैं, लेकिन इसका कंप्यूटर साइंस से क्या ताल्लुक है? सुनो बच्चों, अगर इस वक्त आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी नहीं है तो कोई बात नहीं, आप ग्रेड 6 में हैं, लेकिन टाइम और प्रैक्टिस से आपकी इंग्लिश बेहतर होगी। अब हम आपकी टाइपिंग पर काम करेंगे। बेटा, जब तुम लोग इल्मी दुनिया में जाओगे तो तुम सबको डेस्क जॉब्स करनी होगी और वहाँ तुम सबको कंप्यूटर पर तेज़ी से टाइप करना होगा, चंद मिनटों में हज़ारों लफ्ज़ जितना। तब तुम इसका सामना कैसे करोगे? सर, क्या हम बड़े होने तक तेज़ टाइपिंग करना सीख सकेंगे? बेटा, बहुत से बड़े लोगों को भी टाइपिंग करने में मुश्किल होती है। तुम्हें इसके लिए बहुत प्रैक्टिस करनी होगी। सर, हम टाइपिंग कैसे करेंगे? इसके लिए मैं तुम सबके साथ एक टूल शेयर करूंगा। क्या आप सबको मेरी स्क्रीन नज़र आ रही है? ये एक ऑनलाइन टाइपिंग ट्यूटर है जो कि टाइपिंग की महारतों को सीखने और बेहतर करने के लिए इस्तेमाल होता है। ये सॉफ्टवेयर आपको कीबोर्ड के मखसूस बटन्स पर फिंगर्स रखने और दबाने का तरीका सिखाता है। ये आपको ये भी बताता है कि कौन सी कीबोर्ड की क्या होती है। सर, हम इन कीज़ को कैसे याद रखेंगे? बेशक, हम ये आसानी से कर सकते हैं। अभी तुमने ट्राई नहीं किया, इसको देखो। इंसानी दिमाग बहुत काबिल है। कीबोर्ड यूज़ करना बहुत आसान है। अमल शुरू करने से पहले तुम सब सही पोजीशन में बैठो और मेरी तमाम हिदायत पर सब बच्चे साथ साथ अमल करेंगे। तुम्हारे बाजू 90 डिग्री के एंगल पर हो और तुम सब स्क्रीन से 45 टू 75 सेंटीमीटर्स के फासले पर हो। ज़्यादा स्क्रीन टाइम तुम सबकी नज़रें भी मुतासर कर सकता है, लिहाजा सबको इसका ख्याल रखना है। सब अपनी बॉडी को रिलैक्स रखें और नेक पर ज़्यादा स्ट्रेस ना डालें और ना ही अपने शोल्डर्स और कलाई के मसल्स पर दबाव डालें। ना आप सबको अपनी बॉडी का वज़न अपनी कलाइयों पर डालना है। सर, हम अपनी फिंगर्स को कैसे रखेंगे? जब तुम सॉफ्टवेयर यूज़ करो तो अपनी फिंगर्स पर गौर करना है। जैसा कि सॉफ्टवेयर करने को कहता है, तुम सबको अपनी फिंगर्स A, S, D, F, J और K कीज़ पर रखनी होगी, जो कि मिडल रो में मौजूद है। सर मिडिल रो में ही क्यों रखें? क्या कोई इस सवाल का जवाब देगा? सर, इसकी वजह यह है कि मिडल रो दरमियान में होती है। इसी वजह से तमाम कीज़ तक पहुंचने में आसानी देती है। दुरुस्त कहा। क्या सबने कीबोर्ड पर अपनी फिंगर्स सेट कर ली हैं? अब तुम यहीं से शुरू करके इन्हीं पर मुकम्मल करोगे। F और J कीज़ पर छोटे बम्प्स होते हैं ताकि यूज़र इन्हें पहचान सके। इसको हम होम रो भी कहते हैं। आप सबको अपनी फिंगर्स स्पेस बार पर रखनी है ताकि बैलेंस मेंटेन रहे। क्या आप सबको कलर कोडेड कीबोर्ड नज़र आ रहा है? तुम देख सकते हो कि सारिफ की फिंगरनेल्स कीज के साथ मैच कर रही हैं। इसका मतलब है कि इन फिंगर्स का यूज़ इन्हीं केस के लिए होगा। आयशा, क्या तुम बता सकती हो कि शिफ्ट की कौन सी फिंगर से प्रेस करनी चाहिए? यस सर, हमें छोटी फिंगर का इस्तेमाल करना चाहिए। सही। और अंगूठे का इस्तेमाल कब करना चाहिए? दी स्पेस बार। लेकिन क्या सर हम इन दोनों को इस्तेमाल करते हैं?
तुम स्पेस बार से किसी भी फिंगर से प्रेस कर सकते हो। बस तुम ये याद रखो कि तुम कीबोर्ड पर कीज की लोकेशन को याद रख सकते हो और तुम अपनी रिदम को इक्वल इंटरवल्स पर टाइप करके बरकरार रखते हो। सर, हम अपनी टाइपिंग स्पीड के बारे में क्या करें और हम कीज की लोकेशन को कैसे याद रखेंगे? मुझे तो अभी भी समझ नहीं आ रहा। क्या कोई इस सवाल का जवाब देगा? सर, मुझे लगता है कि अगर हम कीज को देखे बगैर इनकी प्रैक्टिस करते रहें तो हमें इनकी लोकेशन याद हो जाएगी। जैसे अगर हम अपनी 4 फिंगर्स को एफ एंड जे कीज पर रखकर बाकी फिंगर्स को स्लाइडली आगे पीछे मूव करते रहें तो हमें उस रो यानी होम रो की लोकेशन याद हो जाएगी। एक्सीलेंट आयशा। एक्सलेंट तैयब। ये फिंगर्स की मूवमेंट को समझने का बेहतरीन तरीका है कि आप अपनी उंगलियों और हाथों की मूवमेंट को किसी एक रो या एरिया तक महदूद रखें। लेकिन सर, टाइपिंग स्पीड। देखो बेटा, एक बार आपकी उंगलियों को कीज की सही तरह से पहचान हो जाए तो राइटिंग स्पीड भी बढ़ जाती है। इस बात की जल्दी ना करें कि राइटिंग स्पीड तेज हो। गलतियां करने से बचने के लिए टाइम लगता है। तुम्हें अपनी टाइपिंग स्पीड को बेहतर करने के लिए तमाम लेसन्स को फॉलो करना होगा। समझ गई सर। क्या ख्याल है, आप कुछ मजे का करें? जैसे क्या सर? मैं चाहता हूं कि अब आप सब लोग उस टेक्निक को फॉलो करते हुए एक पैराग्राफ लिखें जो अभी हमने सीखी। आप सब रैपिड टाइपिंग ट्यूटर पर एक पैराग्राफ लिखें। ये करने के बाद मैं चाहता हूं कि आप लोग हर रोज 1 घंटा अपनी टाइपिंग स्किल्स को प्रैक्टिस करें। वेल सम। चलो अब एक्सरसाइज शुरू करते हैं।